आज की वीडियो में हम समझ रहे हैं क्लासिफिकेशन ड्रग्स फॉर कफ का। कफ के लिए जो मेडिसिन यूज़ होती है, ड्रग्स यूज़ होती है, उसका क्लासिफिकेशन हम समझेंगे। इसके पहले और भी क्लासिफिकेशंस बनाए हुए हैं, जैसे अस्थमेटिक्स के लिए जो ब्रोंकियल अस्थमा है उसके क्लासिफिकेशन बनाए हुए हैं। अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के ऊपर एक सजेशन आ जाएगा, उसमें आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो आज हम ड्रग्स फॉर कफ की बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूँ डॉक्टर हरिशंकर सोनी और आप देख रहे हैं इजी डेंटिस्ट्री। तो हम समझ रहे हैं आज ड्रग्स फॉर कफ। इसका क्लासिफिकेशन हम देखेंगे। इसका क्लासिफिकेशन याद करने के लिए सबसे पहले आपको याद करना है PhD X NTAD, ये आप याद रख लेंगे। PhD X NTAD, इसको हम आगे बढ़ाएंगे, इसको आगे बढ़ा के हम क्लासिफिकेशन हमारा बनाएंगे। तो 2-3 बार आप बोल लीजिए, इसको याद कर लीजिए, PhD X NTAD। और जो X है, इसकी जो सब क्लास आएगी उसको याद रखने के लिए आप यहाँ पर ब्रो और MU, ब्रोम्यू याद रख सकते हैं। तो PhD X NTAD और X से ब्रोम्यू, ये आप याद रख लीजिए। तो जो क्लासिफिकेशन है, जो क्लासेस है, वो हमें याद हो जाएंगी। अब कैसे इसको हम आगे बढ़ाते हैं। तो PhD सबसे पहले जो आएगा हमारा फेरेंजियल डिमल्सेंट्स। फेरेंजियल डिमल्सेंट्स, फेरेंजियल डिमल्सेंट्स वो होते हैं जो लुब्रिकेट करते हैं, जो हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन है उसको लुब्रिकेट करने का काम करते हैं। तो इसके अंदर क्या क्या ड्रग्स आती हैं, यहीं पर हम समझते जाते हैं। इसमें आते हैं लोजेंजेस, लिंटस कंटेनिंग साइरप्स, और ग्लिसरीन इसमें आती है, ग्लिसरीन, कफ सिरप्स। जो फेरेंजियल डिमल्सेंट्स है उसके अंदर ये सब आते हैं, लोजेंजेस, लिंटस कंटेनिंग साइरप्स, ग्लिसरीन, कफ साइरप्स जो होते हैं वो। तो PhD से हो गया हमारा फेरेंजियल डिमल्सेंट। अब हम सेकेंड लेते हैं X। X से होगा एक्सपेक्टोरेंट्स। एक्सपेक्टोरेंट्स, एक्सपेक्टोरेंट्स वो होते हैं जो स्पुटम सिक्रीशन को एनहेंस करते हैं, जो प्रमोट करते हैं स्पुटम सिक्रीशन को, जिससे रिलीफ मिलता है कफ में। तो एक्सपेक्टोरेंट्स में जैसे हमने पढ़ा ब्रोम्यू, इसमें 2 क्लासेस है। तो फर्स्ट है ब्रो, से हमें याद रखना है ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहेंसर, जो ब्रोंकियल सिक्रेशन को बढ़ाने का काम करता है। इसकी मेडिसिन अभी हम देखेंगे। और जो सेकंड है म्यू, ये है म्यूकोलाइटिक्स, म्यूकोलाइटिक्स। अब ड्रग्स की बात कर लेते हैं। तो ब्रोंकियल सिक्रेशन इनहेंसर में आएगी सोडियम, इसमें आएगी सोडियम और पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड। इसके अलावा इसमें आता है बाल्सम ऑफ टोलू, वसाका एक मेडिसिन है, वसाका इसमें आता है। ये सारी चीज़ें आती हैं ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहेंसर में। और म्यूकोलाइटिक्स की बात करें तो इसमें ड्रग्स आती हैं ब्रोमेक्सिन एंड एम्ब्रोक्सोल, ये मेडिसिन है। अब आगे चलते हैं PhD X NT। NT से होगा थर्ड एंटीटसिव्स, या इसको हम कफ सेंटर सप्रेसेंट भी बोलते हैं, जो कफ सेंटर को सप्रेस करता है, एंटीटसिव्स। अब जो एंटीटसिव्स हैं ये भी 3 टाइप के होते हैं। पहला होगा ओपियोइड,
सेकंड होगा नॉन ओपियोइड, और जो थर्ड है एंटी हिस्टामिन्स। ओपियोइड, नॉन ओपियोइड, एंटी हिस्टामिन्स, ये याद रह जाएंगे। अब ड्रग्स की अगर हम बात करें तो ओपियोइड में है कोडीन, कोडीन आपको याद रखना है, और फोलकोडीन, कोडीन, फोलकोडीन। नॉन ओपियोइड में अगर हम आएंगे तो इसमें आपको याद रखना है नोस्केपिन एंड डेक्सोमेथोर्फेन। तो नॉन ओपियोइड्स में नोस्केपिन और डेक्सट्रोमेथोर्फेन। अब एंटी हिस्टामिन्स में हम बात करते हैं तो एंटी हिस्टामिन्स में जो ड्रग्स हैं वो है क्लोरफेनेरेमिड, क्लोरफेनेरेमिड और प्रोमिथाजिन, प्रोमिथाजिन, क्लोरफेनेरेमिन और प्रोमिथाजिन। इसको भी हम जल्दी से रिपीट करेंगे। इसके पहले हम लास्ट वाला देख लेते हैं, एडी। एडी से है फोर्थ एडजुवेंट एंटीटसिव्स। एडजुवेंट ऐसी ड्रग्स होती है जिनका खुद फार्माकोलॉजिकल एक्शन नहीं होगा कफ के ऊपर, लेकिन ये जो दूसरी मेडिसिन है उनके इफेक्ट को बढ़ा देती है, उनकी पोटेंसी को बढ़ा देती हैं। तो एडजुवेंट एंटीटसिव्स में आते हैं ब्रोंकोडायलेटर्स, ब्रोंकोडायलेटर्स। और ब्रोंकोडायलेटर्स में जो ड्रग्स हैं पहले हमने पढ़ा हुआ है साल्ब्यूटामॉल और टर्ब्यूटालाइन। डिटेल में भी इसको हमने पढ़ा हुआ है पहले। तो ये पूरा कफ का क्लासिफिकेशन है, कफ की जो ड्रग्स है उसका क्लासिफिकेशन है। एक बार देख लेते हैं जल्दी से। सबसे पहले आपको याद रखना है पीएचडी एक्स एंटी एडी। पीएचडी से होगा फेरेंजियल डिमल्सेंट्स, इसमें आते हैं लोजेंसेस, लिंटस कंटेनिंग सायरप्स, ग्लिसरीन, कफ सायरप्स वगैरह इसमें आते हैं। सेकेंड एक्स एक्सपेक्टोरेंट्स, इसमें दो है ब्रोंकियल सीक्रेशन एनहेंसर और म्यूकोलाइटिक्स। ब्रोंकियल सीक्रेशन एनहेंसर में आते हैं सोडियम और पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, बाल्सम ऑफ टोलू, वसाका। इसके बाद म्यूकोलाइटिक्स में इसमें आते हैं ब्रोमेक्सिन, एम्ब्रेक्सोल। आगे चलते हैं तो एंटीटसिव्स, इसको हम कफ सेंटर सप्रेसेंट भी बोलते हैं। इसमें ओपियोइड, नॉन ओपियोइड्स और एंटीहिस्टामिन्स। ओपियोइड्स में है जो ड्रग है कोडीन, फोलकोडीन। नॉन ओपियोइड में है नोस्केपेन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन। और एंटीहिस्टामिन्स में है क्लोरफेनेरेमिन और प्रोमिथाजिन। और जैसा मैंने आपको बताया एडजुवेंट एंटीटसिव्स क्या होते हैं, इसमें आते हैं ब्रोंकोडायलेटर्स। ब्रोंकोडायलेटर्स में साल्ब्यूटामॉल, टर्ब्यूटालाइन। ये हमारा पूरा क्लासिफिकेशन हो गया। इसको आप रिपीट करेंगे एक दो बार तो याद हो जाएगा आपको। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक करके जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें। और अब आप इजी डेंटिस्ट को फेसबुक और इंस्टाग्राम पर ही फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं जल्दी एक और नए वीडियो के साथ। थैंक यू फ्रेंड्स।